पीके स्टडी आईक्यू चैनल को आपण मानक बहुत बहुत स्वागत बंधुगण। तो आज देखिए आम जो क्लास करते नंबर सिस्टम आज पार्ट 2। तो ये आम किसी क्वेश्चन डिस्कसन करवा बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन डिस्कसन करवा और आपन को किसी इनफॉरमेशन मुझे देवी आपंकर जो मैंने नुआ थे कि एक्सपीरियंस आप जो भूली जाइए कि चैप्टर आप मन रखिए जो मैंने फ्रेशर थे से किसी जिन नुआ शिखा ये पाइबे। ओके देखो गोटे क्वेश्चन ने भी व्हाट ये ओनली क्वेश्चन आंसर डिस्कसन करुच्ची यार प्रीवियस क्लासेस मु मैथ क्लास यार कॉन्सेप्ट बुझे देछि फंडामेंटल बुझे देछि जो मैंने देखी ना आप देखिपारे पार्ट 1 रे। ओके तो अभी नंबर सिस्टम एटा पार्ट 2। तो व्हाट स्मॉलेस्ट नंबर शुड बी एडेड टू 4 4 5 6 सो दैट द सम ऑफ कंप्लीटली डिविजिबल बाय 6। ओके तो देखो तो ये नंबर रे आपनकर कोन ए भितर जो ऑप्शन देछि स्मॉलेस्ट नंबर ऐड करिवे तो से नंबर आपनकर कंप्लीट डिविजिबल बाय 6 हे परिबो। तो देखो क्वेश्चन डिस्कसन करिया पर आपन कॉन्सेप्ट मु बुझौछि जो माने फ्रेशर थिबे बढ़िया आपनको क्लियर हो एटी। तो देखो तो आपन पढ़ी थे छोट पिला दिन आप पढ़ी थे देखो यहाँ हूँ आप डिवाइजर। ओके तो आम गोटे मन गोटे गोटे आप डिवाइड करा गोटे संख्या देते आम डिवाइड करवा। तो आप फास्ट कॉन्सेप्ट क्लियर हो तो आप मैथमेटिक्स इजिली आप करेंगे। देखो डिवाइजर तो जी ये संख्या को डिवाइड करुच्ची ताको आम कहे डिवाइजर। ओके तो 5 को आम 27 काटिबा ये गोटे एग्जांपल आप एग्जांपल हिसाब धरि नियंतु। तो मनकर 5 27 को माने डिवाइड करुच्ची तो सेठी आपनकर 5 होउची डिवाइजर। ओके लागे हम कहूने भाज्य भाजक भागशेष भागफल। ओके तो आपनकर 5 होउची डिवाइजर डिवाइडेड होउची आपनकर 27 जे डिवाइड होउची। ओके क्वांटेंट क्वांटेंट आपनकर होउची भागफल। ओके भागफल होउची क्वांटेंट आपनकर रिमाइंडर माने भागशेष। ओके भाज्य भाजक भागफल भागशेष आपन कहूने ओडिया रे तो आपनकर रिमाइंडर होउची भागशेष। ए कॉन्सेप्ट आप मन रखु सब बेले आपनकर क्लियर हो जिवो। देखो यार गोटे फॉर्मूला अच्छी जते बेले गोटे टाइप रो क्वेश्चन आसीबो मु 2-3टा क्वेश्चन आपनको करेबी आपनकर बढ़िया कॉन्सेप्ट बेसिस रे क्वेश्चन आपन क्लियर हो जिवो। ए फॉर्मूला आप नोट कर रखंतु। देखो डिवाइडेड इक्वल टू आपनकर डिवाइजर इनटू क्वांटेंट प्लस रिमाइंडर वेरी वेरी इंपोर्टेंट फॉर्मूला। तो आप ये फॉर्मूला फास्ट नोट कर रखंतु तापर गणित आपन करिया इजी हबो आपनकर डे टू डे लाइफ रे भी दरकार हबो। ओके क्वेश्चन आपनकर ए फॉर्मूला रे भी आसुची। ओके देखो लाइक आपनकर डिवाइडेड जदी पचाला आपनकर डिवाइजर इनटू क्वांटेंट प्लस रिमाइंडर आपन करी पकई पारिबे ए गोटे फॉर्मूला आपन गुडा क्वेश्चन सॉल्व हो पारिबो। ओके जदी आपन डिवाइजर पचाला आपनकर डिवाइडेड देथिबो एवं रिमाइंडर आपनकर क्वांटेंट देथिबो आपनकर डिवाइजर इजीली बाहर जिवो। तो फॉर्मूला मन रखंतु डिवाइडेड इक्वल टू आपनकर डिवाइजर प्लस इनटू क्वांटेंट माने आपनकर जदि ये जो डिवाइडेड मूल्य जब पचारा तो आप कौन करेंगे आपको मल्टीप्लाई करेंगे आपको मिसईदेवे रिमाइंडर जहाँ थे आप मिसईदेवे। ओके मन रखु यहाँ गुड़ा मल्टीप्लाई करेंगे आपको मिसईदेवे। ओके तो इजिली आप मन रखिदेवे। देखो आउ गोटे जिन आपको देखा जो रिमाइंडर आसो रिमाइंडर सब आड हम। ओके आप कौन करेंगे क्वांटेंट को आप आड करदेवे सब मन रखिथे रिमाइंडर गोटे संख्या आसो सब आड करेंगे किसी क्वेश्चन करवा चाहते तो ये क्वेश्चन आम केमी सल्व करें ये आम करवा। ओके तो देखो गोटे आम जो क्वेश्चन सल्व करा देखो 4 4 5 6 तो ये क्वेश्चन आम कौन कही देखो कौ संख्याटा आप स्मॉल संख्याटा आम मिसेबे मिसेले आप कौन करेंगे 6 द्वारा डिविजिबल हो पार। तो सिंपल आप 6 द्वारा डिविजिबल करने कौन देखो गोटे दी प्रकार मुझे ट्रिक आपको शिखेबी ये। ओके तो सिंपल आप कौन करेंगे ये 6 को डिवाइड करेंगे तो ये आपंकर कौन यहाँ हूँ डिवाइजर यहाँ हूँ आप डिवाइडेड। ओके तो आप कौन हम 6 7 42 जमी एज यूजुअल काटुच्च सेमती काटे ये संख्यार आंसर आसापी दी प्रकार ट्रिक मुझे शिखेबी। ओके जब वीडियो भल लगे वीडियो को लाइक करूँ जमी हेल्ले देखो 4 2 गले 2 2 25 तो 6 चौक 24। ओके 5 5 गले 5 4 गले 1 16 6 के आपंकर 6 2 गुणे 12 तो आप के 6 2 4 तो 4 आपंकर आसला कौन क्वांटेंट आसला। ओके रिमाइंडर आसला। ओके तो आपंकर ये 6 कौन अच्छी डिवाइजर तो आप आणवे कौन पचार ना आपंकर स्मॉलेस्ट नंबर ऐड करेंगे। तो कौन करेंगे सिंपल आप करेंगे जो ये आपंकर डिवाइजर अच्छी डिवाइजर आप करेंगे ये जो आपंकर जो रहा रिमाइंडर आपको माइनस करदे तो 6 - 4 इक्वल आपंकर 2 तो सिंपल याडू या आपंकर माइनस करदे। तो सिंपल ये जिन मन रखिए कारण आपंकर देखो जो 4 आप 2 तो ये 2टा आपंकर जब मिसब तो मिसला ही देखो ये 2 कौन माइनस हो 2 की आसला देखो ये 2 कौन 4 रु माइनस होला 2 आसला तो 2टा आम जब आड कर दिया तो 6 डिवाइड होगी तो ये भागशेष आप 0 आसी जाता तो 6 ये संख्याटा आप कटि जाता। तो आप जब ये 4 4 4 5 6 आम जो 2 मिसईदेवा जो आसो आप कौन 4 4 5 6 5 8 आसो तो आप यहाँ 6 द्वारा डिविजिबल हो। ओके तो सिंपल आप 2 आड करते ही यहाँ हो पाता। तो आम आउ गोटे मेथड बुझेगा आ गोटे सर्टकट मेथड आपको पढ़ेबी से केमी आंसर आने। ओके
जदि आप फर्मुला जानी ना कि आम कौन करवा 6 रु आम जी जानी कि आपंकर माने कौन माइनस कले मन मुझे जहाँ शिखिली मन 6 रु -4 करेंगे 2 आसो डिवाइड करेंगे डिवाइड रु आप डिवाइजर रु माइनस करेंगे आपंकर कौन जो रिमाइंडर को आप जानी ना कौन करेंगे सिंपल कौन करेंगे हिट एंड ट्रायल मेथड अप्लाई करेंगे मुझे मेथड को सब कहे हिट एंड ट्रायल मेथड मुझे प्रीवियस क्वेश्चन भी कहते ट्रायल यहाँ हम हिट एंड ट्रायल मेथड आपको मुझे किसी क्वेश्चन देखिए प्रीवियस क्वेश्चन मुझे हिट एंड ट्रायल मेथड कर देखो फास्ट आम ऑप्शन को देखा ओके फास्ट आम ऑप्शन को देखा तो सिंपल आप कौन करेंगे जब किसी आंसर जाना आप आंसर कर फ्रेशर अच्छे आप एग्जाम पढ़ीगले आप कर प्राक्ट करना देखिए सिंपल आप 4 4 5 6 को रखिए तो आप फास्ट जो ऑप्शन अच्छे ऑप्शन को मिसेबे ओके तो आप मिसातु कारण ये आड करा तो मिसेबे सिंपल आप 4 4 5 6 4 4 5 6 को 4 मिसले के तब आप 6 4 10 0 क्या 6 4 4 6 0 यहाँ को कौन करेंगे सिंपल आप 6 द्वारा ही डिवाइड करेंगे तो एमती आप डिवाइड करेंगे तो ये आप डिवाइड हेब ना ओके 6 द्वारा तो ये भी आपंकर सेमती आप मिसेबे आपको आप जो 4 4 5 6 डिवाइड करेंगे 6 द्वारा आप काटे तो 6 द्वारा ये भी कटे ना आप देखो यहाँ को आप मिसेदेवे जब आप 6 4 4 5 8 आसो तो आप 6 द्वारा डिवाइड कर आप कटिज ओके किसी भी आंसर जाना किसी भी फर्मुला जाना आप एमती भी इजिली आंसर बाहर करेंगे ओके यहाँ को आम हिट एंड ट्रायल मेथड कहूँ जोटा कि आप ऑप्शन को नहीं पुटअप करेंगे क्वेश्चन रे तापर आप आंसर आसो ओके तो आप जो प्रीवियस जो पढ़े जो 6 रु 4 माइनस कर आप जानी ना तो एमती आप इजिली आंसर बाहर करेंगे ओके टिके टाइम लगे ये टाइम टी कम लगे ये आप 2 सेकेंड अधिक लगे आप आंसर बाहर जी तो आप आंसर जानी ना तो देखो एमती मेथड भी आप अप्लाई करके आंसर बाहर करेंगे ओके तापर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन तापर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन द स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर एक्जाक्टली डिविजिबल बाय 41 देखो आउ गोटे नुआ टाइप क्वेश्चन आसला तो स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर तो आप कौन लिखे स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर कौटा सब आप 1 1 2 3 4 5 ओके सॉरी ये आप 4टा 0 हम टोटाल आप 5टा नंबर दरकार तो ये आप 4टा 0 हम तो स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर तो आप 5टा डिजिट रहा दरकार तो आप 4टा 0 पड़ो तो 1 2 3 4 5 है तो ये आप हूँ स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर ओके तो आप आसला तो कौन कही आपंकर केते आड कले ओके स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर देखो ये आपंकर ये सब स्मॉलेस्ट नंबर कही स्मॉलेस्ट नंबर भितर आप कौड़ा आप डिविजिबल हम 41 तो आम कौन करा फास्ट इफ नवा इफ आप स्मॉलेस्ट मनकर आम नवा स्मॉलेस्ट डिजिट इक्वल टू 1 4टा 0 आप देवे तो देखो आपंकर केते आड कले ये आप 41 द्वारा डिवाइड हो तो यहाँ तो आप 41 द्वारा डिवाइड हो पारनी तो सिंपल आप कौन करेंगे 41 बाय 1 1 1 0 ओके 4टा 0 आप डिवाइड करेंगे तो ये आप कौन है डिवाइडेड ये हूँ डिवाइजर ओके तो आप कौन करेंगे सिंपल आप कैलकुलेशन करेंगे जमी काटिया काटे 82 180 आप 4 164 160 आप कौन 3 123 ओके 37 तो आसले देखो आप क्वांटिटी आएगा कि 243 रिमाइंडर आसला आप 37 ओके तो सिंपल कौन करेंगे मुझे जिन आपको कही आपंकर क्वांटिटी को किसी आवश्यक नुह सिंपल आप कौन करेंगे 41 -37 करेंगे ओके तो देखो 41 -37 जब करेंगे आप भैल्यू के आसला तो माइनस आप सॉरी 4 आसला तो 4टा आप कौन करेंगे आड करदे ये नंबर सहित ओके तो 1 2 3 4 प्लस 4 करदे तो केते आसला आप 1 0 0 84 आसो तो यहाँ आप हम आंसर ओके तो यहाँ आप हम आंसर तो एमती इजिली आप आंसर बाहर करेंगे देखो सिंपल आप जहाँ भी ये टाइप क्वेश्चन आसे डिवाइड करदे जहाँ भी आप स्मॉलेस्ट थी कि लार्जेस्ट थी आप 9999 ये टाइप आपको करेंगे तो स्मॉलेस्ट थी आप एमती भी करेंगे ओके सिंपल आप मन रखु डिवाइडेड रु रिमाइंडर को माइनस करदे ओके तापर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन तो देखो तो ये आउ गोटे टाइप क्वेश्चन देखा 2टा क्वेश्चन आम डिस्कसन करवा तो देखो बढ़िया इंटरेस्टिंग क्वेश्चन रहा आप बारंबार भी आसूसी मुझे देखी मैक्सिमम टाइम प्रीवियस क्वेश्चन आसी आप उठे दिखाँ आप टाइप क्वेश्चन पचारि देखो SSC 2007 2005 ये टाइप क्वेश्चन आसी तो देखो तो ऑन डिवाइडिंग ए नंबर बाय 56 देखो मुझे बढ़िया ट्रिक सॉल्यूशन आपको देवी एठार वी गेट 29 एज रिमाइंडर ऑन डिवाइडिंग the same number by 8 what will the remainder ओके देखो से कही कौन डिवाइडिंग गोटे नंबर अच्छे डिवाइड करेंगे आप 56 रे तो से आप रिमाइंडर रोचे 29 तो ऑन डिवाइडिंग सेम नंबर को आप डिवाइड करेंगे 8 रे तो रिमाइंडर विल केते रहिबो ओके क्वेश्चन बुझीगले तो देखो मुझे आपको फॉर्मूला कौन कही ओके डिवाइडेड इक्वल आप कौन डिवाइजर ये फर्मुला आप पूरा घोषिकी जमी हो मन रखी दिखाँ आपको इजी हम आप एग्जामिनेशन आसूसी तो बहुत फर्मुला बहुत इंपोर्टाट रहा तो क्वांटिटी
प्लस रिमाइंडर रहिबो ओके। तो आपन एटा फॉर्मूला आपन एकदम मन रखुन आपन बहुत भविष्य काम आसीबो ओके सब किसी एग्जामिनेशन रे। तो देखो आपन मन कर नबा कोन डिवाइडेंड तो हमर देइनी डिवाइडेंड नबा x ओके। तो डिवाइजर के देइछि आपन डिवाइजर आपन देइछि आपन 29 सॉरी 56 ओके। डिवाइजर 56 इंटू आपन कंटेंट केते आपन कंटेंट तो देइनी एटा आपन कंटेंट किछ देइनी तो कंटेंट आपन रहिबो y हम नै जिबा ओके प्लस आपन रिमाइंडर केते रहिबो आपन 8 ओके सॉरी रिमाइंडर आपन 29 रहिबो ओके रिमाइंडर 29 रहिबो आपन एटा होची डिवाइडेडटा एटा आपन 8 टा होची आपन डिवाइडेडटा ओके। तो देखंतु आपन এই গোটে মেথড আপনার সল্যুশন করে পারিবে লাইক আপনার দেখুন দুইটা মেথড কবি আপনার টু মেথড কবি এটা ফার্স্ট মেথড আর গোটে সেকেন্ড মেথড কবি ওকে দুইটা মেথড আপনার যেটা ভালো লাগে সেটা আপ্লাই করবে। তো এক্স এর ভ্যালু আমি বাহার করা দেখুন আপনার কোণ করবে তো দেখুন এটি আপনার কোণ হচ্ছে 8 ইন্টু 7 ইকুয়াল কেতে হবে আপনার 56 ওকে ইন্টু ওয়াই। তো এটা আপনার রহিলা প্লস আপনার কোণ করা আমি এটি আমি ভাগ করেদেবা 8 ইন্টু 3 সরি 8 ইন্টু 3 8 3 কেতে 24 এটা মল্টিপ্লাই 8 3 কি 24 প্লস আপনার 5 কেতে 29 হয়ে গলা। তো সিম্পল আপনার কোণ করবে দেখুন কেতে 8 কমন বাহারি যাব এইটু 8 কমন বাহারি যাব কারণ এটি 8 আছে এটি 8 আছে কমন বাহারি যাব 8 কমন বাহারলে আপনার কোণ হবো 7 y প্লস আপনার কেতে হবো 3 प्लस आपनकर 5। तो आपनकर जो 5 कोन रहला देखो एटा आपनकर कोन हला एटा आपनकर हला डिवाइजर एटा आपनकर हला कंटेंट एटा होछ आपनकर रिमाइंडर। तो आपन रिमाइंडर केते रहला आपनकर 5 ओके। तो एटा आपनकर गोटे मेथड रहला एटा गोटे वन टाइप मेथड रहला आपनकर सेकंड मेथड मु कहूची आपन देखु 2 सेकंड आंसर कहबे ओके 2 सेकंड आंसर कहबे गारंटेड मु कहबी एटा ई टाइप क्वेश्चन आसला आपन देखि ही आंसर कहि देबे केते आंसर आसीबो। तो करबा देखंतु एटी देखो आप क्वेश्चन देखो फास्ट क्वेश्चन बुझाऊँ मुझे देखो ये आप देखो फास्ट नंबर को डिवाइड कले आप 29 रिमाइंडर एवं पुणी अगेन से नंबर को डिवाइड कले आप 8 रिमाइंड कर आप जो 8 डिवाइड कले रिमाइंडर आस सिंपल आप कौन करेंगे 8 29 उठे जो ये रिमाइंडरटा अच्छी ये रिमाइंडर उठेबे देखो एटी आप रिमाइंडर उठेबे एटी कौन मुझे देखिए दूसरी देखो ये 29 कथा कहूँ 29 एटी उठेबे ये जो रिमाइंडरटा देखिए से 29 उठेबे ये आप जो सेम नंबर डिवाइडिंग बाई कही 8 तो सिंपल आप 8 उठेबे ओके। तो ये आप 8 उठेबे ये आप 29 उठेबे रिमाइंडरटा। तो देखो आप 8 3 के 24 5 आसला आप रिमाइंडर के आसला 5 तो ये 5 ही आप आंसर हम ये एक्जाक्ट क्वेश्चन ये एक्जाक्ट सॉल्यूशन हम आपको इधर कर देखिए देखो ये मुझे कौन कली सिंपल 29 को जहाँ आप से नंबर आप डिवाइड करेंगे जहाँ आप रिमाइंडर आसो से रिमाइंडर आप आंसर हम ओके। तो देखो सेम टाइप आप सॉल्यूशन मुझे नंबर करी देखो आपको प्रूफ कर देखेबी पुणी अगेन ये फर्मुला आपंकर ये क्वेश्चन सल्व होने ना। तो देखो आम कौन कर उठेबा देखो ये नंबर कौन ऑन डिवाइडिंग बाय नंबर 357 वी गेट 39 एट रिमाइंडर। तो आम ये उठेबा कौन 39 on dividing the same number by 17 ओके आम ये उठेबा 17 माने सही नंबर को अगेन 17 डिवाइड करबा ओके। तो ये कौन कहते 17 दुगुण के आपंकर 17 दुगुण आप 34 9 रु 4 गले 5 देखो आप आंसर हम 5 ऑप्शन 5 ओके। आप जेको सर्च करूँ आप विदिन के सेकेंड आप 17 दुगुण 34 पार्टर ही करदे 17 दुगुण 34 बड़े आप 39 रु 4 गले 5 तो 5 है आंसर ओके। देखो विदिन आप 2 सेकेंड भी आंसर आप करेंगे देखो ये मेथडटा आपंकर एटी भी प्रूफ है एटी भी प्रूफ है आप मेथडटा सिक्योरली आप अप्लाई करेंगे ये टाइप आप क्वेश्चन आसिले ये टाइप क्वेश्चन भी आप बारंबार आसूसी नोट करूँ तो आप टाइप क्वेश्चन आप फर्मुला पकई करेंगे आपको टाइमिंग लगे जो आप जानी फर्मुला पकई करूँ नचेत आप सर्टकट अप्लाई करेंगे सिंपल ये जो रिमाइंडर अच्छी आप जो संख्या आप जहाँ देते डिवाइड करदे जहाँ रिमाइंडर आसो से संख्याटा आप डायरेक्ट आंसर लिखिपारे ओके। मु बहुत गुड़ा क्वेश्चन एमती सल्व कर बहुत गुड़ा एग्जामिनेशन ओके। जब कॉन्सेप्ट भल लगे तो कॉन्सेप्ट को लाइक जमी करेंगे ओके। तापर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन तो देखिए एबे ए क्वेश्चन सॉल्व करबा ए बॉय मल्टीप्लाइड 987 बाय सर्टेन नंबर एंड ऑब्टेन्ड 559981 is the answer if in the answer both are 98 are wrong and other digits are correct then correct answer would be देखो से कौन कला 9 8 सहित गोटे नंबर से मल्टीप्लाई करला ओके लाइक नंबरटा हूँ एक्स तो आप आंसर आसला कौन हूँ 559981 आंसर आसो कि बदल से कौन कर 9 8 7 बदल आप 98 को ओनली मल्टीप्लाई कर दीजिए बट आप अदर डिजिट आर करेक्ट ओके। तो देखिए आप देन करेक्ट आंसर वुड भी तो करेक्ट आंसर कौन आप भूल रंगली आप 98 कर दीजिए तो करेक्ट आंसर आप कौन हे ओके से जो आंसर को मल्टीप्लाई करुच्ची
तो क्वेश्चन बुझीगले तापर देखो केमी सल्यूशन करवा देखो सिंपल आप कौन करेंगे 987 आप कौन करेंगे को प्राइम नंबर काढ़ा तो फास्ट 3 इंटू 7 इंटू 47 देखो 3 की 7 मल्टीप्लाई करेंगे मल्टीप्लाई करके 47 मल्टीप्लाई कले आप 987 आसीज तो सिंपल कौन करेंगे आप हिट एंड ट्रायल मेथड आप पकेबे तो देखो आप हिट एंड ट्रायल मेथड पकेबे तो केमी आप आंसर बाहर करेंगे देखो आप कौन करेंगे जेको जो नंबरटा आपंकर जी नंबर आप जोटा आंसर आपंकर जो नंबरटा आपंकर जो ऑप्शनटा आंसर से नंबरटा आपंकर ऑप्शनटा आपंकर जो 3 रे कटिजिवो नचेत आपंकर 7 रे कटिजिवो न आपंकर 47 रे भी कटिजिवो सिंपल आपंकर इजी हो 3 रे काटिबा हमें तो जेकोसी नंबर को हम 3 रे काटि देबा ए भितरु तो आपंकर सेटा आंसर हेबो ओके तो यार किसी फॉर्मूला नै आपण हिट एंड ट्रायल मेथड ही ए सब जिंस आपण सॉल्व करि पारिबे तो देखो हम हिट एंड ट्रायल मेथड एठी अप्लाई करबा ओके देखो तो 5 ए फर्स्ट नंबरटा नबा 5 5 3 6 8 1 3 6 8 8 1 ओके तो आम 3 रे केमी काटा मो प्रीवियस क्लास रे कही 3 रे आम डिवाइड करवा जेकोसी नंबर को सेटा डिवाइड हो ना केमी जाना से संख्या को आप मिसई देवा आड करदे जिते डिजिट अच्छी सब डिजिट की आड करदे तो आपंकर आड कले जब आम 3 डिवाइड करवा तो सही संख्याटा जब 3 डिवाइड होगा तो आपंकर सबुजा संख्या 3 डिवाइड हो पार ओके तो सिंपल आप आड करूँ 5 5 10 3 13 6 केते 19 19 ये 9 केते 28 तो 28 आपंकर 3 द्वारा डिवाइड हो ना ये आपंकर 3 द्वारा डिवाइड हो ना ओके तापर देखिए नेक्स्ट नंबर नवा ओके ये आपंकर करेक्ट आंसर नुह तापर ये नंबरटा नवा तो 555181 ओके तो ये आपंकर देखिए 3 द्वारा डिवाइड हो ना तो देखो आपंकर यहाँ 3 द्वारा डिवाइड हो देखा तो देखो आपंकर मिसतु 5 5 10 5 15 1 16 16 9 केते 9 6 15 तो आप आंसर हे 25 25 3 द्वारा डिवाइड हो ना तो ये आप 3 द्वारा डिवाइड हे ना ये भी आप आंसर हे ना तापर देखा नेक्स्ट क्वेश्चन आसवा 555 ये देखो नेक्स्ट क्वेश्चन 555681 तो यहाँ देखा 3 द्वारा डिवाइड हो ना तो 5 5 10 5 15 15 6 5 11 21 21 8 8 1 9 29 29 1 30 30 3 द्वारा डिवाइड हो जाऊँगी तो यहाँ आप 3 द्वारा डिवाइड हो ओके तो यहाँ आप आंसर हम करेक्ट आंसर ओके तो सिंपल आप बुझीगले क्वेश्चन केमी मुझे इजिली सॉल्व कली देखो आपंकर ये नंबरटा ओनली भाग करदे तार को प्राइम बाहर करदे को प्राइम आप नंबर को सब जगह डिवाइड कर दूसरी कौन भी ऑप्शन को तो आपंकर आंसरटा से ही हम ओके तो एमती आप आंसर बाहर करेंगे तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन तो यहाँ देखा सिंपल क्वेश्चन देखा ये टाइप क्वेश्चन भी आप बारंबार आसूचे ये भी देखो एसएससी 2007 भी पढ़ी सारी तो ये क्वेश्चन आप केमी सॉल्व करेंगे ओके इजी मेथड मुझे आपको शिखेबी जो फ्रेशर अच्छा बहुत आप इम्प्रूवमेंट हम ओके तो देखो सम ऑफ 2 नंबर इज 12 देखो लाइक आप 2टा नंबर नवा एक्स एंड वाई ओके तार सम कही आप 12 ओके देयर प्रोडक्ट इज 35 तो एक्स वाई इक्वल टू आप हम के 35 व्हाट इज द सम ऑफ द रेसिप्रोकल ऑफ दिस नंबर तो आप कौन करेंगे सम ऑफ द रेसिप्रोकल ऑफ द नंबर तो 1/x रेसिप्रोकल कौन हम ये संख्यार रेसिप्रोकल एक्स रेसिप्रोकल कौन हम आप 1/x हम वाई रेसिप्रोकल कौन हम 1/y हम तो यार आप वैल्यू बाहर करेंगे सिंपल आप इजी वे बाहर करेंगे केमी देखो सी कही कौन रेसिप्रोकल ऑफ द नंबर कही तो आप एक्स प्लस वाई एक्स वाई तो बाहर सारी आप कौन करेंगे एक्स 1/x प्लस 1/y वैल्यू बाहर करेंगे तो आप कौन करेंगे ये जो दुईटा को आप कौन करेंगे एलसीएम बाहर करदे तो एक्स वाई हम एक्स प्लस वाई ये हम देखो ये आप सेम थिंग आप मिसई देवे मिसेले ही एति ही वैल्यू आसो तो आप एक्स प्लस वाई वैल्यू बाहर देती तो एक्स प्लस वाई वैल्यू आप 12 तो एक्स वाई वैल्यू हो 35 तो आप 12/35 देखो ये अच्छे ना तो ये ऑप्शन ए हम आंसर तो ये आप रहा एमती कनसेप्ट आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो ये आप लास्ट क्वेश्चन तो मो इंपोर्टेंट क्वेश्चन कर सारी जोटा आप प्रीवियस एग्जामिनेशन आसीला एवं आपंकर परवर्ती एग्जामिनेशन आसीबो तो या पर आपंकर आसीबो एलसीएम ओके एलसीएम क्लास आसीबो एवं मु चेष्टा करबी एलसीएम क्लास बदल आपंकर जो मेन टॉपिक जाक सब आसीबो तो आप मो चैनल सहित जड़ित रहतु जो नुआ आसते सब्सक्राइब करेंगे लाइक करेंगे तो से अपडेट आसीबो तो एग्जाम को बहुत से प्रिपरेशन हेल्पफुल हेबो ओके तो वीडियो भल लगे वीडियो लाइक करंतु शेयर करंतु चैनल को सब्सक्राइब करा भूलंतु ना रही जय जगन्नाथ नमस्कार।